अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम डॉक्टर एनी। उम्मीद और दुआ है आप अपनी फैमिली के साथ जहां रहें सलामत रहें। आज हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान औरतों को सांस लेने में ज़्यादा प्रॉब्लम क्यों होती है, ख़ास तौर पर जब वो ज़्यादा बात करती हैं, काम के दौरान या ज़्यादा देर खड़े रहने पर वो सांस लेने में ज़्यादा दुश्वारी महसूस करती हैं। ये मसला क्यों होता है, इसका क्या हल है और बेबी पर इसका क्या असर पड़ता है। आज हम इन तमाम बातों को अपनी वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रेगनेंसी के पहले 3 माह यानी फर्स्ट ट्राइमेस्टर की, यानी इस दौरान सांस लेने में प्रॉब्लम क्यों होती है। हमारी बॉडी में एक हार्मोन प्रोड्यूस होता है जिसे प्रोजेस्टेरॉन कहते हैं, जिसकी क्वांटिटी प्रेगनेंसी में बढ़ जाती है। इसकी वजह से सांस लेने की रफ्तार बढ़ जाती है और बच्चे को ऑक्सीजन और ब्लड अच्छी तरीके से पहुंच सकता है और नॉर्मली यह हर प्रेगनेंसी में होता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी को सपोर्ट करने के लिए कुछ ख़वातीन डुफेस्टॉन टैबलेट्स या ग्रेविबिनॉन इंजेक्शंस इस्तेमाल करती हैं, जिनमें प्रोजेस्टेरॉन पाया जाता है, जो सांस लेने की रफ्तार को ज़्यादा तेज़ करते हैं। लेकिन ये नॉर्मल है और इस सिलसिले में आपने कोई स्ट्रेस नहीं लेना। अब बात करते हैं सेकेंड ट्राइमेस्टर यानी चौथे, 5वें और 6ठे माह की। जिन ख़वातीन को पहले 3 माह में सांस की दुश्वारी का मसला नहीं होता, इनको सेकेंड ट्राइमेस्टर में ये मसला दरपेश आ सकता है और इसकी वजह यह है कि बच्चे का साइज़ बढ़ने और प्रेशर की वजह से लंग्स की स्पेस कम हो जाती है और वो सिकुड़ जाते हैं और इनकी ऑक्सीजन लेने की कैपेसिटी कम हो जाती है। वो ज़्यादा तेज़ी से काम करते हैं और हम ज़्यादा तेज़ी से सांस लेते हैं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन अंदर लेकर जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन बेबी तक पहुंच सके। थर्ड ट्राइमेस्टर यानी 7वें, 8वें और 9वें माह में बेबी का साइज़ बहुत तेज़ी से बढ़ता है और सांस लेने में मज़ीद मसला इसी वजह से ही पेश आ सकता है। अब आपने प्रेगनेंसी के दौरान किन बातों का ख्याल रखना है। पहली बात, अगर आपको प्रेगनेंसी से पहले भी कोई मेडिकल इशू है जिससे सांस का मसला बन सकता है, जैसे अस्थमा या हार्ट प्रॉब्लम, तो आपने अपनी डॉक्टर से ज़रूर डिस्कस करना है। इस चीज़ को आपने बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना, क्योंकि इनसे रिलेटेड तमाम अलामात प्रेगनेंसी में ज़्यादा हो सकती हैं। चुनांचा आपकी डॉक्टर आपकी मेडिकल हिस्ट्री को रिव्यू करके आपको वो मेडिसिन देंगी जो प्रेगनेंसी में सेफ़ हों। और अगर सांस की दुश्वारी के साथ आपको चक्कर आए, नॉज या वॉमिटिंग हो, आंखों के आगे अंधेरा आए या सीने में दर्द हो, तो फ़ौरन अपनी डॉक्टर को चेक करवाएं। इसके अलावा दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि प्रेगनेंसी में अपना हीमोग्लोबिन लेवल को टाइम टू टाइम जैसे जैसे आपकी डॉक्टर एडवाइस करें चेक करवाते रहें। आपने ख्याल रखना है कि आपको खून की कमी का मसला ना हो, क्योंकि खून की कमी की वजह से भी सांस फूलता है और घर के रूटीन के कामकाज करने में भी नॉर्मल से ज़्यादा थकावट महसूस होती है। इसके अलावा बेबी को ठीक से ब्लड और ऑक्सीजन नहीं पहुंचता, जिसकी वजह से इसकी ग्रोथ मुतासिर हो सकती है। प्रेगनेंसी में तमाम ख़वातीन का ब्लड बुकिंग और फिर 28 वीक्स पर चेक किया जाता है, ये देखने के लिए कि इनमें खून की कमी तो नहीं है। अगर किसी पेशेंट की पहले ज़्यादा डिलीवरीज हो चुकी हैं तो इनका खून का टेस्ट हम 20 से 24 हफ्ते के दरमियान करते हैं, क्योंकि इनमें खून की ज़्यादा कमी हो सकती है। प्रेगनेंसी में कोशिश होनी चाहिए कि हीमोग्लोबिन लेवल फर्स्ट ट्राइमेस्टर में 11 से ऊपर, सेकेंड ट्राइमेस्टर में 10.5 से ऊपर और थर्ड ट्राइमेस्टर में 10 से ऊपर हो। अब इस सिलसिले में आपने क्या स्टेप्स लेने हैं। कोशिश करें जब भी लेटें बिल्कुल सीधा ना लेटें, हमेशा दाएं या बाएं करवट पर लेटें और अपने तकिए को थोड़ा ऊंचा रखें। इससे बेबी को ब्लड और ऑक्सीजन ठीक से पहुंचेगा और आपको सांस लेने में भी दुश्वारी नहीं होगी। प्रेगनेंसी में डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करते रहें, इससे भी सांस का मसला हल हो जाता है। इसके अलावा ये नॉर्मल डिलीवरी में भी हेल्पफुल होती हैं। घर के कामकाज के दौरान रेस्ट कर लिया करें, अपने आप को ओवर एक्सर्ट ना करें और अपने साथ वालों से हेल्प ले लिया करें। भारी वज़न ना उठाएं और प्रेगनेंसी में कोई भी एक्सरसाइज अपने डॉक्टर के मशवरे के बगैर ना करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इस सिलसिले में आपके ज़हन में कोई सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकती हैं। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह पाक आपको सेहतमंद औलाद से नवाजें। दुआ में याद रखिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।